हेलो दोस्तों, मैं अमर आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल एक क्लासेस में। तो दोस्तों, आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। जिनका रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम 16 अक्टूबर के बाद है, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है रेलवे के द्वारा। रेलवे ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। आप एग्ज़ाम डेट और आपके एग्ज़ाम डेट शिफ्ट से रिलेटेड जितने भी जानकारियाँ हैं, फ्री ट्रैवलिंग के लिए SC/ST फ्री ट्रैवलिंग है, वो सारे चीज़ की अपडेट रेलवे ने ऑफिशियली दे दी है। चलिए हम इसके बारे में ऑफिशियली चेक कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके ऑफिशियल साइड में। तो हम टाइप करते हैं RRB CB और चलते हैं इसके ऑफिशियल साइड में। चलिए हम यहाँ से भोपाल का खोल लेते हैं, भोपाल के साइड में, और चलिए दिखाते हैं। ये जो दिख रहा है आज का, आप देख सकते हैं इस जगह देख सकते हैं, यहाँ पर साफ लिख दिया गया है, रेलवे का भोपाल का साइड है। क्लिक हियर टू डाउनलोड ई-कॉल लेटर, एग्ज़ाम सिटी एंड डेट, एडवाइस एंड SC/ST ट्रेवल ऑथराइज्ड। और आप देख सकते हैं, चलिए मैं इसे क्लियर कर देता हूँ। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ आपका एक फॉर्म खुल जाएगा और यहाँ पर आप एप्लीकेशन नंबर डालें। जैसे मैं डाल देता हूँ 2281309929। अब यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। यहाँ पर कैप्चा कोड, जो कैप्चा कोड दिया हुआ है उसको फिलअप करेंगे। चलिए NIEC और लॉगिन करेंगे, ठीक है। और ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि इनके डेट आने में काफ़ी समय लग जाएगा। चलिए चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल खुल गया है और यहाँ पर आपके सारे डिटेल्स लिखा जा रहा है। क्या सो देखिए, डियर कैंडिडेट्स, द एग्ज़ाम सिटी एंड डेट इंफॉर्मेशन इज़ लाइव फ्रॉम कैंडिडेट शेड्यूल टिल 26/10/2018 ओनली। योर एग्ज़ाम इज़ शेड्यूल आफ्टर 28 अक्टूबर 2080 and the exam detail for your will be live on 18/10/2018। तो अभी मैंने जिसका रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ से इसे खोला है, उसका एग्ज़ाम जो पढ़ रहा है वो 26 तारीख के बाद पढ़ रहा है, जिस कारण से वो अभी यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। यहाँ बोला जा रहा है कि आपका एग्ज़ाम डेट 18 अक्टूबर के बाद शो होगा, ठीक है ना। तो आप जिनके भी 16 अक्टूबर के बाद एग्ज़ाम है वो जाके अभी तुरंत चेक करें। जिनका 26 से पहले एग्ज़ामिनेशन है उन सभी के डिटेल आपको रेलवे के वेबसाइट में मिल जाएंगे। तो चलिए, आशा करते हैं सबको ये वीडियो अच्छा लगा हो। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें, ताकि रेलवे से पल पल की अपडेट आप तक हम पहुंचा सकें। थैंक यू।